हेलो गाइस, मैं राहुल आपका टाइम स्पीड डिस्टेंस के इस सेशन में हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आपने देखा कि अब तक हमने इस टाइम स्पीड डिस्टेंस के सेशन में वेरियस नंबर ऑफ कॉन्सेप्ट को डिस्कस किया है। पिछला जो टाइप हमने डिस्कस किया है, पिछला जो कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस किया है वो है रिलेटिव स्पीड। रिलेटिव स्पीड क्या होती है, किस तरीके से इसकी प्रोसेस होती है, किस तरीके से घटना घटती है, ये हमने आपको डिटेल में बताया है। रियलिटी में ये घटना किस तरीके से घटित होती है, बेसिक्स क्या है इसका, ऑलराइट। और इस रिलेटिव स्पीड पर हमने आपको दो पैटर्न भी डिस्कस कराए हैं बेसिक से। एक विशेष सूचना, जो भी विद्यार्थी इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहा है वो मेरे प्रीवियस लेक्चर जरूर देखे, जिससे इस टाइम स्पीड डिस्टेंस के बेसिक्स को अच्छे तरीके से क्लियर कर पाए। बेसिक के साथ साथ हम आपको शॉर्ट ट्रिक भी पढ़ाने वाले हैं और पीछे भी डिस्कस करा चुके हैं। आइए रिलेटिव स्पीड पर और नेक्स्ट पैटर्न क्या बन सकता है उसको आज डिस्कस करते हैं। रिलेटिव स्पीड में आपको मैंने बाकायदा विस्तार से बताया है कि किस तरीके से रिलेटिव स्पीड का मीन्स क्या होता है, ऑलराइट। आप जनरली आप S = d/t देखते हैं, यहाँ पर बस मैंने आपको लिखा था S = a+v मतलब रिलेटिव स्पीड दो पर्सन या दो ऑब्जेक्ट के मध्य होती है ऑलवेज d/t। सबसे पहला मैंने जो पैटर्न कराया था इस पर जनरली 3 टर्म होते हैं, जिसमें 2 टर्म आपको दे रखे होंगे, तीसरे टर्म को आपको फाइंड आउट करने के लिए बोला जाएगा। इस पे जो मैंने पहला टाइप कराया है वो था तुम्हारा कि आपको स्पीड दे रखी थी 2 पर्सन की या 2 ऑब्जेक्ट की और टाइम दे रखा था। तो आपको पूछ रहा था कि बताइए इतने समय बाद, कुछ टाइम दे रखा होता था कि इतने समय बाद आपके मध्य दूरी क्या होगी। कभी इनिशियल पॉइंट से चल रही थी, कभी डिफरेंट पॉइंट से चल रही थी। फिर सेकंड पॉइंट मैंने आपको कराया, सेकंड जो पैटर्न कराया हमने आपको डिस्कस कराया वो था कि 2 बिंदु होंगे, उनके बीच की दूरी दे रखी थी और जब समान दिशा में चलते हैं तो कितने समय बाद मिलते हैं, विपरीत दिशा में मिलते हैं तो कितने समय बाद मिलते हैं। इस तरीके से आपको कुछ क्वेश्चन का पैटर्न था। फिर आपको पूछ रहा था दोनों की चालें क्या हैं, आपको डिस्टेंस दे दी, टाइम दे दिया तो आपको स्पीड पूछ रहा था। पहले पैटर्न में आपको स्पीड दे दी थी, टाइम दे दिया तो आपको डिस्टेंस पूछ रहा था, ऑलराइट। जो नेक्स्ट टाइप हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो कुछ इस तरीके से है, वो भी बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। इस कॉन्सेप्ट को आप अच्छी तरीके से समझना। अगर आप इस कॉन्सेप्ट अच्छी तरीके से समझे तो अपने जितने भी इस क्वेश्चन इस पैटर्न पर कराने वाला हूँ वो आप इजीली समझ पाएंगे, ऑलराइट। तो आज का जो पैटर्न है कि मान लो 2 स्टेशन है, 2 बिंदु हैं, जो तुम्हारे 2 बिंदु न्यू दिल्ली और मुंबई है, चंडीगढ़ है, ऑलराइट। चंडीगढ़ 2 स्टेशन के लिए 2 बिंदु के लिए न्यू दिल्ली और चंडीगढ़ के बीच की दूरी की, तुम्हारी जो स्टेशनों के बीच की दूरी है वो न्यू दिल्ली और चंडीगढ़ के बीच की दूरी वो दे रखी है 350 किलोमीटर, ऑलराइट, 350 किलोमीटर। एक कोई ट्रेन है, स्टेशन ही मानते हैं, न्यू दिल्ली का स्टेशन है कि चंडीगढ़ का स्टेशन है, और दोनों स्टेशनों के बीच की दूरी कितनी है, 350 किलोमीटर है। ये ट्रेन है जो यहाँ से चलती है 6 AM पर। कितने किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है, 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है। कितने बजे ये चलती है तुम्हारी 6 AM पर, 6 AM, ऑलराइट। और उसी टाइम पर 6 AM पर ही चंडीगढ़ से मुंबई की न्यू दिल्ली की ओर ट्रेन रवाना होती है। ट्रेन भी कितनी चाल से, 80 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, ऑलराइट। तो इस पे पहला क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया वो है एट व्हाट टाइम विल दे मीट टुगेदर, एट व्हाट टाइम विल दे मीट टुगेदर। मीन्स हिंदी में इसका ये है कि कितने समय बाद ये दोनों ट्रेनें आपस में मिल जाएंगी, किस समय पर, कितने समय बाद नहीं, कितने समय बाद का मीन्स अलग है और किस समय पर इसका मीन्स अलग है। तो कितने बजे, एट व्हाट टाइम यहाँ पर टाइम और लिखा हुआ, एट व्हाट टाइम विल दे मीट टुगेदर, किस समय पर ये दोनों ट्रेन आपस में मिल जाएंगे। और सेकंड है कि आपको दिल्ली से कितनी दूरी पर मिलेंगे, फाइंड द मीटिंग पॉइंट
मीटिंग पॉइंट फ्रॉम न्यू दिल्ली। ये आपको 2 क्वेश्चन दे रखे हैं इस पैटर्न पर। एक बार मैं पुनः बता देता हूँ इसकी क्वेश्चन की थीम क्या है कि 2 रेलगाड़ी हैं न्यू दिल्ली से और चंडीगढ़ के रेलवे स्टेशन से चलना शुरू करती हैं। न्यू दिल्ली से जो ट्रेन चलती है ये रेलगाड़ी वो 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से 6 बजे चलती है, और चंडीगढ़ से जो चलती है ट्रेन वो 6 AM पर चलती है 80 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, और न्यू दिल्ली और चंडीगढ़ के बीच की दूरी 350 किलोमीटर। तो बताइए किस समय पर ये आपस दोनों मिलेंगी। सेकंड है न्यू दिल्ली से कितने समय बाद कितनी दूरी पर मिलेंगे। इन दोनों क्वेश्चनों को मैं आपको डिटेल में बाकायदा कराता हूँ, उसके बाद में आप इसे एकदम परमानेंट स्टोर कर लेना ये किस तरीके से सॉल्यूशन होता है। ऑलराइट, डिटेल में पहले बताता हूँ आपको। इस रिलेटिव स्पीड सबसे पहले ये पता होना चाहिए कब लागू होती है। तो रिलेटिव स्पीड जब ही लागू कर पाते हैं जब दोनों ट्रेनें एक ही समय पर चलना प्रारंभ करती हैं। दोनों ट्रेन हुई, दोनों ऑब्जेक्ट हुई, 2 पर्सन हुए, ATC कुछ भी हो, तो दोनों ट्रेनें 6 AM पर चल रही, तो पहली कंडीशन फुलफिल हो गई। ठीक है, अब दोनों एक दूसरे की चल रही है तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये विपरीत दिशा में चल रही हैं। तो सबसे पहले SA + B = ये क्या शो कर रहा हूँ मैं, ये रिलेटिव स्पीड का फॉर्मूला लिख रहा हूँ। ये जनरल फार्मूला होता है, बस यहाँ पर मैंने यहाँ पर रिलेटिव स्पीड का जब मैं शो करता हूँ तो यहाँ पे A + B रख लेता हूँ क्योंकि 2 पर्सन की स्पीड होती है। ऑलराइट, अब विपरीत दिशा में चलते हैं तो चालें जुड़ जाती है, 60-80 रख लिया। दोनों ट्रेनों के बीच की दूरी कितनी है, 350 है। टी टाइम हमसे पूछा गया, अभी फाइंड आउट करते हैं। तो आप क्या रखेंगे, 350 अपॉन कितना हो गया तुम्हारे 14, इससे ये गया आप कह सकते हैं 35/14, जिसे आप और काट पीट करें फर्दर काटें तो कितना 7 5 जा 35 और 7 2 जा ये तुम्हारा हो गया 5/2, जिसे आप कह सकते हैं 2 1 2 1/2। जैसे आप अगर हावर में बोलें तो 2 घंटा 30 मिनट। ऑलराइट, तो दोनों ट्रेनें आपस में कितने समय बाद मिलेंगी, ये है 2 घंटा 30 मिनट इसका आंसर। लेकिन यहाँ पर पूछा गया कितने समय पर मिलेंगी, तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कितने बजे दोनों ट्रेनें चलना प्रारंभ कर रही हैं। तो 6 AM पर चलना प्रारंभ कर रही हैं, आप 6 AM से टाइम काउंट करेंगे और आप इसमें 2.5 घंटा ऐड कर देंगे, तो आपका ये हो जाएगा 8:30 बजे सुबह 8 AM पर दोनों ट्रेनें आपस में मिल जाएंगी। ठीक है, किस समय पर मिलेंगी, 8:30 बजे। सेकंड क्वेश्चन पूछ रखा है कि न्यू दिल्ली से कितनी दूरी पर मिलेंगी। तो आपको पता होना चाहिए न्यू दिल्ली से जो ट्रेन चल रही है वो कितने समय बाद मिल रही है, 2.5 घंटे बाद मिल रही है। तो 2.5 घंटे तक तुम्हारी न्यू दिल्ली से जो ट्रेन चली वो चलती रही होगी, और न्यू दिल्ली से 2.5 घंटे तक चलती रहेगी 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। 2.5 घंटे बोले तो 5/2 आप ऐसे ऐसे काटिए तो कितना तुम्हारा हो जाएगा, तुम्हारा 30 दिया 150 किलोमीटर की दूरी से न्यू दिल्ली स्टेशन से मिलेगी डिस्टेंस। आपने स्पीड रख ली, ये तुमने टाइम रख लिया, तो स्पीड इनटू टाइम क्या होता है, तुम्हारा डिस्टेंस होता है। ऑलराइट, तो ये बेसिक सा क्वेश्चन था, इसे आप अच्छी तरीके से थीम समझें इसकी क्या थी। इसको मैं फिर कराता हूँ शॉर्ट में। शॉर्ट इसका बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरीके से समझना। अगर इसके आप बेसिक्स को, शॉर्ट के बेसिक्स को नहीं समझ पाए तो आप इस शॉर्ट को अप्लाई करने में आपको दुविधा हो सकती है। एक बात ध्यान से सुनना कि ये न्यू दिल्ली है, ये तुम्हारा न्यू दिल्ली है, ये रहा तुम्हारा न्यू दिल्ली का रेलवे स्टेशन, न्यू दिल्ली। ठीक है, और ये तुम्हारा चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ है। जब ये दोनों ट्रेनें मिली हैं तो आप, जब मैं डिटेल में बता रहा हूँ तो आप वहाँ पर इस बात का आभास हो रहा है। जब दोनों ट्रेनें मिल, मैं कह रहा हूँ 2.5 घंटे बाद मिल गई हैं, तो दोनों ट्रेनों को मिलने में 2.5 घंटे का समय लगा है। दोनों ट्रेनें बराबर चली हैं, बराबर समय तक चली हैं, तो दूरी कितनी भी जब डिफरेंट जब चालों से चल रही तो दूरी कोई कम कोई ज़्यादा तय कर सकता है। लेकिन जो दोनों को मिलने में जो समय लगा है, जो दोनों को मिलने में जो ज़्यादा जिसकी चाल होगी वो ज़्यादा दूरी तय करके आ गई होगी। लेकिन जो दोनों को मिलने में समय लगा है वो बराबर लगा है, 2.5 घंटे लगा है। ऑलराइट, मान लो तुम अपने किसी
पॉइंट से चले और आपका सामने वाला अपने पॉइंट से चला, उधर से वो भाग के आ रहा है और इधर से आप भाग के जा रहे हैं। जिसकी स्पीड ज़्यादा होगी वो ज़्यादा दूरी तय करेगा, जिसकी स्पीड कम होगी वो कम दूरी तय करेगा। लेकिन दोनों ने जो मिलने में जो समय लिया वो तो डिक्टो समान लिया। ऑलराइट, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इस पॉइंट को अच्छी तरीके से समझें। जो ये पॉइंट इसको अगर समझ पाए तो आप जब भी आप शॉर्ट ट्रिक के कॉन्सेप्ट को अप्लाई कर पाएंगे। जो दोनों ने मिलने में समय लिया वो बराबर लिए। चालें दोनों की डिफरेंट डिफरेंट हो सकती हैं, चालें डिफरेंट डिफरेंट होंगी तो दूरियां दोनों अलग अलग तय कर सकते हैं। जब दोनों एक ही समय पर चले हैं तो दोनों जब मिल रहे हैं तो जो मिलने में जो मिले हैं तो जो ट्रैवल करने में जो समय लिया होगा दोनों ने, इसने यहाँ तक चलने में, ये मान लो मीटिंग पॉइंट है और इसने यहाँ तक मिलने में, दोनों ने समय बराबर लिया होगा। मान लो इसने 1 घंटा लिया होगा तो इसने भी यहाँ से यहाँ तक आने में 1 घंटा लिया होगा। जब दोनों ये मीटिंग पॉइंट हो पाएगा, दोनों जब मिल पाए होंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जिसे आप अगर समझ गए तो जब इसे अप्लाई कर सकते हैं। ऑलराइट, फिर आप क्या करेंगे कि हम जानते हैं कि S = d/t होता है। जब यहाँ पर टाइम कांस्टेंट है, जब टाइम कांस्टेंट है तो तुम्हारा यहाँ पर t कांस्टेंट है, टाइम लिखते हैं थोड़ा सा, टाइम कांस्टेंट है तो एक रिलेशन निकल के आता है। जब टाइम कांस्टेंट होता है तो जो स्पीड का रिलेशन होता है वही डिस्टेंस का रिलेशन, जो डिस्टेंस का रिलेशन वही स्पीड का रिलेशन। ऑलराइट, तो जो दोनों की स्पीड का रिलेशन क्या है, तुम्हारी जो ए ट्रेन और बी ट्रेन की स्पीड कितनी कितनी थी, तुम कहोगे स्पीड का रेशियो है इनकी का 60 और 80। ठीक है, जैसे हम कह सकते हैं 3 और 4। ए ने 3 दूरी तय की होगी रेशियो में, तो बी ने रेशियो में दूरी तय की होगी 4। स्पीड में कह सकता हूँ 3, जब 3 स्पीड से चला होगा तो बी चला होगा 4 स्पीड से। अब मैं स्पीड का रेशियो निकाल चुका हूँ। जब टाइम समान हो, जब टाइम कांस्टेंट हो, जब टाइम फिक्स हो, तो स्पीड का जो रेशियो होता है वही डिस्टेंस का रेशियो होता है। तो अब ए और बी की डिस्टेंस का भी रेशियो कितना कहेंगे, 3 और 4, क्योंकि सारा डिपेंड किस पे कर रहा है, जितनी ज़्यादा स्पीड चली होगी उतनी उसने ज़्यादा दूरी तय की होगी। तो आप मान सकते हैं कि ये मान लो ए यहाँ से चली होगी ट्रेन, ये तुम्हारा बी यहाँ से ट्रेन चली होगी, 4 यूनिट इसने तय की होगी बी ट्रेन ने और 3 यूनिट इसने तय की होगी ए ट्रेन ने, क्योंकि ए ट्रेन की स्पीड कम है और बी ट्रेन की स्पीड ज़्यादा है। अच्छा, अब टोटल जोड़ोगे तो दोनों की ट्रेन की जो तुम्हारे ये 3 इसने की होगी, 4 इसने की होगी, यहाँ पे मिल गए होंगे, तो ये दोनों ने कितनी दूरी तय की होगी, दोनों ने मिलकर तो 7 यूनिट। जो 7 यूनिट जो तुम कह रहे हो वो 350 किलोमीटर की दूरी है। जो तुम 7 यूनिट कह रहे हो वो 350 किलोमीटर की दूरी है, 350। अरे मैं 3 यूनिट कह रहा हूँ, ये नहीं तय की होगी दूरी, तो फिर रियलिटी में कितनी की, तो 350/7 गुणा 3, 7 35 50 50 150। आपका डिटेल से भी आंसर यही आया था, 150 किलोमीटर की दूरी तय की होगी। अब टाइम भी निकाल सकते हैं। टाइम तो अगर जब आपको स्पीड पता है ए की और जब डिस्टेंस पता है कि इन्हें कितनी डिस्टेंस तय की, तो आप कह सकते हैं कि स्पीड मुझे पता है ए की 60 किलोमीटर प्रति घंटा है और मुझे डिस्टेंस पता है ए ने कितनी डिस्टेंस तय की, 150 किलोमीटर। तो आप टाइम निकाल सकते हैं। टाइम तो दोनों का समान आएगा, तो आप 150/60 ऐसे काटेंगे। आप ऐसे कह सकते हैं 2 सही 3/6, जैसे आप कह सकते हैं 2.5 घंटे। ऑलराइट, ये इसका शॉर्ट रहा। इसी तरीके से आप चंडीगढ़ की साइड से भी कर सकते हैं। 7 बराबर तुम्हारे 350 है तो 4 बराबर कितना, तो आप वहाँ से भी चंडीगढ़ से दूरी निकाल सकते हैं। 350 अपन, ये क्वेश्चन मार्क रहेगा यहाँ पर, 350/7 गुणा 4, 7 35 कितना आ जाएगा, तो तुम चंडीगढ़ से कह सकते हो 200 किलोमीटर की दूरी पर दोनों ट्रेनें मिली होंगी चंडीगढ़ से। टाइम दोनों का समान आएगा। ये मैंने आपको इसके शॉर्ट से और इसका डिटेल क्या था इस पैटर्न का, मैंने आपको दोनों को समझाया। आप इस पैटर्न को अच्छी तरीके से समझें, जिससे जितने भी मैं इस पैटर्न पे क्वेश्चन कर रहा हूँ उनको भी आप इजीली समझ पाएँ। मैं बारी बारी से आपको टाइम ज़्यादा बेशक लूँ, लेकिन आपको मैं डिटेल और शॉर्ट ट्रिक दोनों को
अच्छे ढंग से समझाने की कोशिश करूँगा, जिससे आपके जो टाइम स्पीड डिस्टेंस के जो कॉन्सेप्ट हैं वो अच्छी तरीके से आपके दिमाग में परमानेंट स्टोर हो। आप एक बार प्रिपरेशन करें, बार बार प्रिपरेशन करके कुछ ज़्यादा बेटर रिजल्ट नहीं आ सकता, लेकिन आप एक बार प्रिपरेशन करें और अच्छे वे में करें, अच्छे तरीके से करें, कॉन्सेप्ट बिल्डअप करके करें, तो आप अपने आप को कुछ डिफरेंट अदर लोगों से पाएंगे। ऑलराइट, तो नेक्स्ट लेक्चर में आपको इसी पैटर्न पर और किस तरीके के क्वेश्चन बन सकते हैं, इसी पैटर्न पर हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चनों को कुछ इसी तरीके के। जब तक के लिए आप इस कॉन्सेप्ट को अच्छी तरीके से रिवाइज कीजिए, अच्छी तरीके से समझिए। बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद।